दिसत नाही दादा. पेट पेट हात पीछे हाँ यहाँ तक नहीं आता, ये नहीं आता, यहाँ पे पूरा ये और ये पूरा आता है इधर इधर से ये. दिक्कत नहीं ना हुआ. बैठ लेटे ये भी आता है ना. ये यहाँ पे गर्दन में करूँ इधर ठीक है ना. ठीक है बैठ. पैर ऊपर कर दीजिए यहाँ पे. पैर ऊपर. गर्दन ध्यान रखिए. ऐसे मार दो. थोड़ा सा आगे आगे. बस. गर्दन. हाँ सर ढीला रहे, सर ढीला रहे. पूरा कोई दिक्कत नहीं ना. कोई दिक्कत नहीं ना. ठीक लग रहा है ये? ठीक है. बस करो. दिक्कत नहीं है. पैर ढीला रहे. हाँ चलो ठीक है. इस इधर इधर लगाना होता है. इधर गर्दन का ये एक हाथ पीछे रखिए. एक हाथ पीछे रखिए गर्दन से.
नीचे की तरफ सर्व करें आराम से तो दिक्कत नहीं है दवा ना है आ जाए तो दिक्कत नहीं है जी अभी कैसा है सर ठीक आइए बैठिए और इधर क्या नाम है ये मसल में अभी के टाइम पे इधर की तरफ इस साइड में लेफ्ट वाला पोर्शन लगा है मसल में आता है फिर तो जैसे लेटता हूँ तो ये खड़े थे गर्दन पे जैसे हाथ रखे थे खड़े थे कोनी अंदर कोनी अंदर हाँ सर ऊपर रहेगा यहाँ खड़े वहीं पे रहेगा पैरों पे। Like चक्कर नहीं ना है ढीला है ठीक